السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين ہمارا گزشتہ جو درس تھا حدیث قدسی کا اس میں جن لوگوں کا ذکر کیا گیا تھا کہ وہ اللہ کا تقرب اس طرح حاصل کر لیتے ہیں کہ پھر میں وہ آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتے ہیں وہ کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتے ہیں وہ ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ گرفت کرتے ہیں وہ پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتے ہیں اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں پھر میں وہ عقل و شعور بن جاتا ہوں فؤاد جس سے وہ سوچتے ہیں تو عرض یہ کیا گیا تھا کہ جب سوچ رب کے تابع ہو جاتی ہے تو یہ جو انسان کے اعضاء ہیں یہ سوچ کے تابع ہوتے ہیں جیسی سوچ ہوتی ہے ویسا وہ ایکٹ کرتے ہیں اب اس کا مصداق اگر ڈھونڈنا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ صرف فکشن ہے یا واقعی ایسے بندے ہیں بھی ہیں دنیا میں کوئی ایسے لوگ ہو بھی سکتے ہیں کہ جو وہی سوچیں جو رب چاہے کہ وہ سوچیں اور وہی دیکھیں جو رب چاہتا ہے کہ وہ دیکھیں اور وہی سنیں جو رب چاہتا ہے کہ وہ سنیں اور ان کا ہاتھ اسی چیز کی طرف بڑھے جدھر رب چاہتا ہے کہ وہ بڑھے اور ان کے قدم اسی طرف اٹھیں جدھر رب چاہتا ہے کہ اٹھے تو اس کا پہلا مصداق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اور اگر وہ نہیں ہے تو پھر یہ فکشن ہے پھر اور کوئی نہیں ہو سکتا پھر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عثمان غنی ہیں خلفاء راشدین پھر عشرہ مبشرہ پھر اصحاب بدر پھر وہ 1400 جنہوں نے بیعت رضوان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ لوگ تھے ان کا مقام وہ ہے کہ کسی نے پوچھا سفیان ثوری سے رحمت اللہ علیہ کہ عمر بن عبدالعزیز اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے بہتر کون ہے تو آپ نے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں جہاد کے لیے چلتے ہوئے امیر معاویہ کے گھوڑے کی ناک میں جو خاک گئی ہے نا عمر بن عبدالعزیز اس کے برابر بھی نہیں یہ مقام ہے صحابہ کا تو وہ لوگ تھے جنہوں نے وہ سوچا جو رب چاہتا تھا کہ سوچے یہ سوچ قرآن جمع کرنے کی یہ رب والی سوچ تھی دیگر معاملات میں
आज जो हमारा मौजू है वो ये है कि इख्तिलाफ की दो किस्में हैं, एक है महमूद इख्तिलाफ और एक है मजमूम इख्तिलाफ। एक इख्तिलाफ वो है कि जिसके बारे में अल्लाह पाक ने ढेर सारी आयात नाजल की और उसको अपनी निशानी गिरदाना और उस पर तफक्कर और ताक्कुल की दावत दी, और एक इख्तिलाफ वो है जिसकी मुजम्मत की है और उसकी वजह भी बयान कर दी। ये दो इख्तिलाफ आज हम इंशाल्लाह देखेंगे और कुरानी आयात की रोशनी में हम ज्यादातर इसी को। महमूद जो इख्तिलाफ है और वो कसरत से आयात है, चंद एक मैंने उसमें से इकट्ठी की हैं, जिसमें अल्लाह पाक ये जो इख्तिलाफ से तख्लीक है उसकी तरफ तवज्जो दिलाते हैं। मैं वो आयात पढ़ता हूं। इरशाद फरमाया वमिन आयातिही खल्कुस समावाति वल अर्द वाख्तिलाफ अलसिनतिकुम वअलवानिकुम। उसकी निशानियों में से है तख्लीक आसमानों की भी और जमीन की भी और इख्तिलाफ तुम्हारी जुबानों का और तुम्हारे रंगों का। इन फी ज़ालिका लआयात लिलआलमीन, इसमें निशानियां हैं किसके लिए? आलमीन के लिए, जो एक्सपर्ट्स हैं उनके लिए। अब साथ साथ मैं दूसरी किस्म भी बयान करता जाऊं कि अगर इख्तिलाफ इतिलाफ की जिद है, इतिलाफ उल्फत है, जोड़ने वाला, इतिलाफ जिसे हम अल्फी कहते ना, जोड़ने वाला जो है वो इतिलाफ और तोड़ने वाला इख्तिलाफ। जिस इख्तिलाफ के नतीजे में तोड़ पैदा हो और नफरत पैदा हो और पार्टियां बने, वो मजमूम इख्तिलाफ है। अल्लामा बदर आलम मेहरटी लिखते हैं कि जिस इख्तिलाफ के नतीजे में पार्टियां बने और उन पार्टियों की ग्रेविटी इतनी मजबूत हो कि बंदे की मवद्दत और मोहब्बत, तआवन और नुसरत, ताजियत और तैमारदारी उसी पार्टी की बुनियाद पर हो कि जो हमारी जमात का है, हमारी तंजीम का है, हमने उससे वही बीमार हो तो हमने उसकी ताजियत के लिए या तीमारदारी के लिए अस्पताल जाना है, उसी के यहां मातम हो तो हमने ताजियत करनी है, उन्हीं में से कोई गरीब हो तो हमने मदद करनी है, उसके साथ तआवुन करना है, उसी को गाड़ी की जरूरत है तो हमने देनी है, तो पता यह चला कि वो जो हमारी तंजीमी तकसीम थी वो ला इलाहा इल्लल्लाह वाली पर गालिब आ गई। अब वो जमात जिसके लीडर है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कमजोर हो गई है, और वो जमात जिसके लीडर है डॉक्टर इसरार अहमद साहब या जाकिर नायक साहब या काजी हुसैन अहमद साहब या फलां, वो ज्यादा कवी हो गई। तो नुसरत जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर होनी चाहिए। हर कलमा गो आपके तावन, आपकी नुसरत, आपके सलाम का जो है वो हकदार है। और कयामत के दिन हशर के मैदान में सबसे पहले फैसला ईमान का होना है, आमाल बाद में आएंगे, सबसे पहले ईमान चेक होगा। ईमान कैसे चेक होगा? अल्लाह पाक ने फरमाया वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह पाक झटपट हिसाब ले लेते हैं, सालों नहीं लगते। हेपेटाइटिस सी वाले कहते ना जी हफ्ते बाद आए जी आपको रिजल्ट देंगे, खड़े खड़े हो जाएगा। ला तदखुलुल जन्नत, मुत्तफकुन अलैह हदीस है, ला तदखुलुल जन्नत हत्ता तुमिनू, तुम जन्नत में कभी नहीं जा सकते, दाखिल नहीं हो सकते जब तक कि तुम मोमिन ना हो। वला तुमिनू हत्ता तहाबू, और तुम मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि तुम्हें आपस में मोहब्बत ना हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर। तो स्कैन उसी वक्त निकल आएगा कि मोहब्बत कलमे की बुनियाद पर इनमें है या नहीं। मोहब्बत नहीं है तो ईमान नहीं, वो तो झटपट फैसले हो जाएंगे। तो जब हम इस इख्तिलाफ को अगर उस सतह पर ले जाएं, यानी यहां ये अल्लाह की निशानियों में से है, क्या जमीन की तख्लीक, उसे अल्लाह पाक ने बर्रे आजमों की शक्ल में पैदा किया है। अब अगर यह कहा जाए कि एक बर्रे आजम वाले आला लोग हैं और हक रखते हैं दूसरों को गुलाम बनाने का, और दूसरे खित्ते के जो लोग हैं
वो सिर्फ मजदूरी और नौकरी और गुलामी के लिए पैदा हुए हैं, तो ये वो मजमूम इख्तलाफ हो गया। इसी तरह वख्तलाफ अलसनातिकुम व अलवानिकुम, ये सूरह रूम है, तुम्हारी जुबानों का इख्तलाफ और तुम्हारे रंगों का इख्तलाफ, ये अल्लाह की निशानी है, कोई ऐब नहीं है। लेकिन अगर इस इख्तलाफ की बुनियाद पर पार्टियां बनना शुरू हो जाए ना, तो फिर ये मजमूम है। फिर कुरान भी उसकी मजम्मत करता है, फिर हदीस भी उसकी मजम्मत करती है कि फलां जुबान वालों की एक जमात बन जाए और फलां जुबान वालों की एक जमात बन जाए और फलां रंग वालों की एक जमात बन जाए और फलां रंग वालों की एक जमात बन जाए, ये मजमूम है। ये तो निशानियां हैं अल्लाह पाक की, तुम उनको अपने लिए अजाब मत बनो, ये एक होगी। अलम तर अन्नल्लाह अंजल मिन समाई माअन फअखरजना बिही समरातिम मुख्तलिफन अलवानुहा। अल्लाह पाक एक किस्म के फल भी पैदा, आप जो कहें कि जी आम बहुत अच्छा बादशाह है जी फलों का, तो अल्लाह पाक सारे ही आम ही पैदा कर देता, बैर के दरख्तों के साथ भी आम ही लगते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत अल्लाह पाक को बहुत प्यारी है, लेकिन क्या अल्लाह पाक ने सारे इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में पैदा किए? अगर सारे इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में पैदा हो जाते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इम्तियाज खत्म हो जाता। एक मजलिस में एक डॉक्टर है तो उसकी बड़ी टोर टपा, सारी मजलिस ही डॉक्टर हो तो उसका इम्तियाज खत्म हो गया। सारे ही आम होते ना, बेर के दरख्तों के साथ भी आम ही लगते, तो आम तो बस फकीर हो गया था, फिर अपना उसका इम्तियाज खत्म हो गया था ना। इसी तरह अल्लाह पाक ने फलों में भी मुख्तलिफ वैरायटी बनाई। अल्लाह पाक ने एक इंसान की औलाद में भी इख्तलाफ रखा है, सारे बच्चे उसके एक जैसे नहीं होते, ना नफ्सियाती और जहनी तौर पर, ना बदनी तौर पर, ना शक्ली तौर पर। इवन के इंसान का अपना आप भी, उसमें भी इख्तलाफ रखा है। इंसान की राइट साइड उसकी लेफ्ट साइड से अलग होती है, उसके इस अंगूठे का और इस अंगूठे का अपना अलग प्रिंट है, एक आंख और दूसरी आंख में फर्क होता है। यह इख्तलाफ अल्लाह पाक अपनी महारत साबित करने के लिए बयान, देखो मैं कितना माहिर हूं, मैंने अरबों खरबों इंसान पैदा कर दिए हैं और ये 6x4 इंच का ऐसा टुकड़ा है, चीजें भी वही लगी हुई हैं। होता है ना भाई, क्रोजर की शक्ल बदली हो जाती है, ऊपर लाइट लगी हुई है, वही आंखें लगी हुई, माथे पे नहीं लगाई, नाक यहीं लगी हुई है, ठोड़ी पे नहीं लगाई, कान भी दो हैं, कोई गर्दन पे नहीं लगाया, 4x6 में कितनी वैरायटी अल्लाह की तखलीक में कि हम एक दूसरे से नहीं मिलते, और ये सिर्फ फिटिंग में है। तो वो तो अल्लाह पाक अपनी एक्सपर्टी साबित करता है, देखो मैं कितना एक्सपर्ट हूं, खल्लाक हूं मैं और अल अलीम हूं मैं बड़ा एक्सपर्ट क्रिएटर हूं, देखो मैंने किस तरह तुम्हें मुख्तलिफ पैदा की। फअखरजना बिही थमरातिम मुख्तलिफन अलवान, तो फलों का इख्तलाफ मजमूम नहीं है, महमूद है। वमिनल जिबाल जुदादुम बीदुन व हुमरुन, और पहाड़ों में तुम नहीं देखते चिट्टे सफेद भी हैं, सुर्ख भी हैं, व गराबी व सूद मुख्तलिफुन अलवानुहा व गराबी व सूद, कव्वे की तरह काले भी हैं। आप संगे मरमर, ये जो हमारी सीढ़ियों पे लगा है, कहां से निकला है? जमीन से ही निकला है ना। ये बुरा कब हो जाएगा जब ये कहा जाएगा कि जिस मस्जिद की सीढ़ियों पर सफेद संगे मरमर लगा है वहां नमाज पढ़ने का 27 नमाजों जितना सवाब है, और जहां काला लगा है वहां पढ़ने में 1 नमाज का सवाब है। जब तुम तकसीम करोगे ना उसकी अच्छाई बुराई उन पत्थरों की बुनियाद पर, कि जिसकी कोठी को संगे मरमर लगा हुआ है वो तो बहुत चौधरी है, और जिसके छड़ा प्लास्टर हुआ हुआ है उसकी अच्छी बात भी बुरी है इसलिए कि गरीब है। जब ये संगे मरमर शख्सियत, पर्सनैलिटी और अकल और शऊर नापने के लिए इस्तेमाल हो तो फिर बुरी चीज है। वामिन अन्नास, लोगों में से भी हमने काले चिट्टे बनाए, अंदर भी और बाहर भी। व दवाब वल अनआम, जानवरों में भी, मछलियों की एक किस्म नहीं है, सांपों की एक किस्म नहीं है, मच्छरों की एक किस्म नहीं है, चिड़ियों की एक किस्म नहीं है,
اسی طرح گائے بھینسوں کی ایک قسم نہیں ہے. والانعام مختلف الوانہ کذالک, ان کے بھی مختلف رنگ ہیں. انما یخش اللہ من عباده العلماء, یقیناً در حقیقت اللہ پاک سے اس کے عالم بندے ہی ڈرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں یہ فقہ کی نہیں ہیں, یہ ساری جیالوجی کی ہیں. یعنی ان چیزوں کے عالم جو زمین کو دیکھیں غور سے, پھلوں کو دیکھیں غور سے, تو ان کے دل اللہ کے جلال سے بھر جائیں گے. وہ کیا عظیم ہستی ہے, کتنا بڑا انجینئر ہے. یہاں اس سے مراد یہ ہے. سورہ فاتر ہے آیت نمبر 28. وما ذرأ لكم في الارض مختلفا الوانه, اس نے زمین میں جو تمہارے لیے پیدا کیا ہے, رکھا ہے, بکھیرا ہے, مختلفا الوان, ڈھیر سارے اس کے رنگ مختلف. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یذکرون, نصیحت پکڑنے والی قوم کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. سورہ النحل ہے آیت نمبر 13 ہے. یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس, اس مکھی کے پیٹ میں سے مختلف رنگوں کا شہد نکلتا ہے جس میں لوگوں کے لیے شفا اللہ پاک نے رکھی. ان فی ذلک لآیت لقوم یتفکرون, اس میں فکر کرنے والی غور کرنے والی قوم کے لیے جو ہے, لوگوں کے لیے, جماعت کے لیے, گروہ کے لیے بڑی نشانی ہے. یہ بھی سورہ النحل ہے آیت نمبر 69. وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَّعْرُوشَاتٍ, وہ وہی ہے کہ جس نے وہ باغ بھی پیدا کیے ہیں جو ٹٹیوں پر چڑھائے جاتے ہیں. معروشات, عرش کہتے ہیں نا اونچی جگہ کو, جیسے بیلیں ہوتی انگور کی, تو وہ معروشات ہیں. اپنے تنے پہ نہیں کھڑی ہو سکتی, بلکہ ان کے لیے کوئی ڈھانچہ بنانا پڑتا ہے جس پہ اس کو چڑھایا جاتا ہے. جنات معروشات, وہ غیر معروشات, وہ بھی کہ جن کے لیے ہمیں عرش نہیں بنانا پڑتا, سٹرکچر نہیں بنانا پڑتا, وہ اپنے تنے پہ کھڑے ہوتے ہیں. والنخل والزرع مختلفا اکلہ, اس کا مختلف اکل ذائقہ ہوتا ہے. کھجوروں کا ذائقہ ایک جیسا نہیں ہے, انگوروں کا ذائقہ ایک جیسا نہیں ہے, ایک دوسرے سے اختلاف کرتے ہیں. وفی الارض قطع متجاورات, ملی ہوئی زمین ہوتی ہے. یسقا بماء واحد, ایک ہی پانی دیا جاتا ہے ان کو. وَنُفَضِّلُ بَعْضَهَا عَلَى بَعْضٍ فِي الْأُكُلِ, لیکن ذائقے میں وہ ایک دوسرے سے بڑھ کر ہوتے ہیں. بتاؤ ذائقہ کس نے پیدا کیا؟ پانی نے پیدا کیا ہے, تو پانی تو اس کو بھی اسی کا اپر چناب کا ملتا ہے یا اپر جہلم کا ملتا ہے, اور اس کو بھی ملتا ہے. زمین بھی ملی ہوئی ہے, ایک نہیں کہ یار دوسری آسٹریلیا میں ہے, دونوں کھیت ملے ہوئے ہیں, ایک ہی دریا کا پانی ہے. ذائقہ کس نے پیدا کیا؟ فرمایا ہم نے. ایک ہی باپ کے گھر میں ایک بیٹا کافر ہے نوح علیہ السلام کے گھر میں, دوسرا بیٹا مسلمان ہے. رنگ الگ ہو گئے کہ نہیں ہو گئے؟ پانی ایک ہی مل رہا تھا کہ نہیں مل رہا تھا؟ والزیتون والرمان متشابہا وغیر متشابہ, زیتون آپ کو پتہ ہے کالا بھی ہے, سفید بھی ہے, موٹا بھی ہے, چھوٹا بھی ہے. اسی طرح انار ہیں, سیڈلس بھی ہیں, سیڈ والے بھی ہیں, میٹھے بھی ہیں, کھٹے بھی ہیں. کھٹے بھی کام کے ہوتے ہیں, آپ اناردانہ جو استعمال کرتے ہیں. یہ سورہ الانعام ہے جی. ان فی اختلاف اللیل والنہار, زمین دیکھیں رات اور دن کے اختلاف میں, یہ کتنا چکا چلتا ہے اس اتنی بڑی زمین کا, تو رات آتی ہے. وما خلق اللہ فی السماوات والارض, اور زمین و آسمان میں جو کچھ بھی اللہ پاک نے پیدا کیا ہے. لآیات لقوم یتقون, اس میں نشانیاں ہیں پرہیزگار لوگوں کے لیے, تقوی والوں کے لیے. یہ سورہ یونس تھی جی. وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيت, وہی ہے جو زندگی بھی دیتا ہے موت بھی دیتا ہے. وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَار,
और रात और दिन का इख्तिलाफ उसकी फेवर में जाता है। कुछ काम वो होते हैं जो दिन में होते हैं रात में नहीं हो सकते, उनके लिए दिन को लाया गया। कुछ काम वो होते हैं जो रात को होते हैं दिन को नहीं होते, सिर्फ हमारे लिए नहीं दरख्तों के लिए भी, दरख्तों के लिए भी रात जरूरी है। अफला तअक्लून, क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। फरमाया कुल कुल्लू यअमलु अला शाकिलतिह, सूरह बनी इसराइल, हर बंदा अपनी शाकिला के मुताबिक अमल करता है। एक है हमारी शक्ल, एक है शाकिला, एक है हमारी ये जो बॉडी की केमिस्ट्री है, एक हमारी जो बायोकेमिस्ट्री है, पीछे जाके हमारी जहनी हालत, जेनेटिकल जो हमारे मामलात हैं वो शाकिला है। एक बंदा जेनेटिकली दलेर होता है, एक बंदा जेनेटिकली बुजदिल होता है। कोई डव्स में से होते हैं, कुछ हॉक्स में से होते हैं, ये जीन्स का मामला। उसकी शाकिला ये है कि पैसा देके लड़ाई करता है, उसकी शाकिला यह है कि जितना मर्जी है उसको स्टार्ट करो स्टार्ट नहीं होता। शाकिला, शाकिला यह है कि अल्लाह पाक ने मुआशरे की बहुत सारी हमारी जरूरतें हैं, जूती गांठने वाला भी हमें चाहिए, बाल बनाने वाला भी चाहिए, रोटी पकाने वाला भी चाहिए, मिस्त्री भी चाहिए हमें। अच्छा, उसके लिए अल्लाह पाक ने लोगों की शाकिला ऐसी रखी है, जहनी पेंटियम उनका वो रखा है कि वो इंजॉय करते हैं। जो हमें मुसीबत नजर आती है ना, वो इंजॉय करते हैं। अगर किसी पीएचडी डॉक्टर को तंदूर पे खड़ा होना पड़े तो मेरे ख्याल में बाहर इतनी आग नहीं होगी जितनी उसके अंदर आग होगी, मर जाएगा वो। अगर मजबूरन काम करना भी पड़े ना उसे, क्यों लोग जो ओवर क्वालिफाइड होते हैं उनको क्यों रिजेक्ट कर देते हैं कि आप इस जॉब के काबिल नहीं। इसलिए कि तुम अगर इस जॉब पर काम, आज तो तुम्हारी मजबूरी है, तुम कह रहे नहीं सर मैं कर लूंगा, लेकिन तुम जल जल के करोगे, मर मर के करोगे, ओपरे दिल से करोगे, और जॉब ढूंढते रहोगे, जहां भी तुम्हें अपनी क्वालिफिकेशन के मुताबिक नजर आएगा तुम फ्लाइट भर जाओगे और उस वक्त हमें तुम्हारी जरूरत होगी। तो उनकी क्वालिफिकेशन अल्लाह पाक ने जहनी सलाहियत वो रखी है कि वो जूते गांठ के जनाब इतना मजा लेता है जितना आप किताब लिखते हुए लेते हैं। जितनी लंबी लाइन लगी होती है तंदूर के सामने, हम बाहर खड़े उफ उफ कर रहे होते, तंदूर वाला खुश होता है भाई, वो कोशिश करता है वो जो अगला गाग जा रहा है वो भी इसी लाइन में आ जाए। ये जरूरत थी शाकिला की, अगर उसको भी प्रोफेसर वाली उसके अंदर भी अल्लाह पाक ने रखा हुआ होता प्रोसेसर, तो वो रोटी पकाते हुए मर जाता। इसी तरह नाई हजरात है, वो जितनी तसल्ली के साथ बैठ के डिजाइन बना रहे होते हैं, लोगों के टेढ़े मुंह भी सीधे कर रहे होते हैं। मैं एक दफा बैठा हुआ था तो उसके साथ वो बंदा झगड़ रहा था, कभी इधर से काटो कभी उधर से काटो, तो मैंने उसे कहा यार अगर ये बंदा मेरी दुकान में होता ना, एक चपेड़ इसके मुंह पर मैं मारता कि मैं ठीक है बाल बना सकता हूं, तेरा टेढ़ा मुंह तो सीधा नहीं कर सकता मैं। कहने लगा इसीलिए आपको अल्लाह पाक ने नाई नहीं बनाया। हर काम के लिए अल्लाह पाक ने शाकिला उसकी बनाई ऐसी कि उसमें मजा लेता है। तो कुल कुल यह अमल वाला शाकिला। दूसरी बात यह होती है कि जब हम कोई नेकी या बदी करते हैं उसकी एक कॉपी हमारी हिस्ट्री वाले फोल्डर में बन जाती है, हमारे जीन्स पे बन जाती है। वो जो कहा फअल्हमहा फुजूरहा व तकवाहा, इसको इसका फजूर भी हमने इल्हाम कर दिया और इसका तकवा भी इल्हाम कर दिया, वो कहां से आता है? हमारी सिर्फ शक्ल और सूरत मां बाप से और आवाज और चाल मां बाप से नहीं मिलती और बीमारियां मां बाप से नहीं मिलती, बहुत सारी और नफ्सियाती चीजें भी हमें मां बाप से मिलती। उसकी कापी बन जाती है, वो मुंतकिल हो जाती है आगे औलाद को। अब औलाद पे डिपेंड करता है, उसको जैसा माहौल मिलेगा वो फोल्डर को खोल के देखेगी।
नेकी वाला माहौल मिलेगा, मां बाप की नेकी को प्रमोट करेगी, बदी अगर उसे मिल गई तो वो बदी वाला फोल्डर खोल लेगी। दयानतदारी के साथ आप बताएं कि बहुत सारी चीजें हमें औलाद में मुशाबे नजर नहीं आती, लेकिन हम बताते नहीं, हम तो बड़े मुकद्दस लोग हैं ना, तो गलतियां करती नहीं है। हमें पता कि ये मेरी एज के किस साल में है, ये बंदा तौबा तायब कर लेता है, अल्लाह पाक माफ कर देता है, मैं गाड़ी कहीं मार देता हूं, चुट्टा मेरा चलान नहीं करता, तरस खा के छोड़ देता है, चलान तो माफ हो गया लेकिन क्या मेरी गाड़ी का वो डेंट भी ठीक हो जाएगा? वो जो डेंट हमारे जीन्स पे पड़े हुए हैं, दे आर स्टिल देयर, वो फोल्डर है। हम कोशिश ये करते हैं कि औलाद नेकी वाले फोल्डर खोले, लेकिन भारत शाकिला अपनी जगह पे है। जो बंदा बातोनी है वो मां बाप की तरफ से बातोनी आया, अब चाहे वो खालिद अब्बास डार की तरह ड्रामे लिखे या कारी अनीफ डार की तरह मेंबर पे बैठ जाए, लेकिन ये चीज आई मां बाप से। इस्तेमाल उसका नेगेटिव पॉजिटिव आप कर सकते हैं। बहुत सारी चीजें शाकिला के मुताबिक हम करते हैं, उसका इस्तेमाल हम आगे पीछे कर सकते हैं। तो कुल कुल या अमल अला शाकिलत, ये बता दे कि ये जायज है ये नाजायज है। हमें भी पता है, हमारी औलाद को भी पता है। अब अगर उनसे गलती हो जाती है, गुलाम के बारे में कहा गया कि 70 बार से ज्यादा माफ करो उसे दिन में, गुलाम के बारे में, तो औलाद फाफू वस्फहू व इन तफू वस्फहू वाफू व तग फिरू। तो एक शाकिला है हमारी जो जेनेटिकल है, जिस तरह बीमारी हम नहीं चाहते शुगर हो, सबसे पहले कहते हैं जी फैमिली हिस्ट्री क्या है जी, वो दादा भी हार्ट अटैक से मरा है जी, उसको भी हाइपरटेंशन थी, हाई ब्लड प्रेशर था, बाप का भी यही हाल था, उन्हें पता चल जाता कि ये फैमिली केस है। इसी तरह शुगर का सबसे पहले पूछते हैं, एक तो पूछते हैं कि वो अगर बच्चे को गड़बड़ हो तो पीछे पूछते फैमिली में और भी है, इसका मतलब है कि फैमिली हिस्ट्री जो है ये आगे करती है। हम ये देखते हैं कि हमारी औलाद जो है, जब हमने शादी की उसकी तो बीवी उसको लेके अलग हो गई, डिजर्ट कर दिया आपको, बच्चे ने छोड़ दिया, चला गया, दुख तो होता है इंसान को, लेकिन इतना ही दुख हमारे वालिद को भी हुआ था जब हम लेके अलग हुए थे, सानू जग दी कोई परवाह नहीं हो, ऐसी दुनिया नमी बसा ली है, जो हमने बोया था वही हम काट रहे हैं। हम क्या कहते हैं कि मेरे मां बाप ने इतना प्यार थोड़े किया था जितना मैंने इसके साथ किया है, उन्होंने हमें पढ़ाया थोड़े ही था, मैंने इसको पढ़ाया है, उन्होंने हमें दुबई थोड़े ही रखा था, मैं इसको दुबई लेकर आया हूं, तुमने सब कुछ किया है लेकिन वो तेरी फाइल महफूज हो गई थी जब तूने छोड़ा था ना, ये अब उसका एक्शन रीप्ले है। बहुत सारी चीजें वक्त आने पर खुलती, लिहाजा शाकिला हर बंदे की अलग अलग है, अकल हर बंदे का अलग अलग है, और ये अल्लाह पाक की निशानियों में से, इसीलिए कहा गया कि देखो रिज़्क हलाल खाओ, ये जो तुम हराम खा लेते हो और समझते हो कि मुझे तो आज ऐसा कोई नहीं हुआ, याद रखो ये जिन जिन तुम्हारे बॉडी सेल्स को, खलाया अलबदन को ये खुराक इस हराम से पहुंची है, याद रखो उनकी म्यूटेशन कभी भी नॉर्मल नहीं होगी। एक बंदा पेट्रोल वाली टंकी में, पेट्रोल वाले इंजन में डीजल डलवा दे तो ये समझे कि गाड़ी धमाके से फटी, कोई नहीं, फिक्र मत करो, जब चलेगी तो पता चल जाएगा। तो उसका नतीजा आगे जाके निकलेगा, जब तुम्हारी औलाद जवान हो जाएगी, काम पे लग जाएगी, और तुम्हारी आंखों में आंखें डाल के जब तुम्हें कहेगी ना शट अप, तो उस दिन तुम्हें पता चलेगा ये वो हराम बोल रहा है।
यमन के बहुत बड़े इमाम, जहन से नाम आता है निकल जाता है। उनकी वालिदा हाफिज़े कुरान थी और वालिद साहब ने बड़ा एहतमाम किया हुआ था कि माँ ही का दूध पिए। लेकिन एक दिन माँ कहीं बिजी थी तो ये रो रहे थे तो लौंडी ने दूध पिला दिया चुप कराने के लिए। हमारे यहां तो आपको पता है ना, बचपन में बच्चा जब तंग करता है चली इसमें मैं तो उसको अफीम खिला देती है माँ। और अक्सर हमारा दिमाग उन्होंने अफीम खिला खिला के मारा हुआ था अपनी नींद के लिए कि चलो रात सौखी गुजर जाए। वही टाइम होता है दिमाग बनने का। उसने दूध पिला दिया, इन्होंने देखा दूध पिलाते हुए ये अंदर आए और बच्चे को उल्टा करके इन्होंने उसके मुंह में उंगली फेर के वो दूध निकालने की कोशिश की। निकला जो निकला, वक्त गुजर गया, 40 साल इनकी उम्र हो गई। हज के सीजन पर हरम के साए में बैठे हुए थे, बैतुल्लाह के साए में, हरम के अंदर लोगों की लाइनें लगी हुई थी, मिसाइल पूछ का जवाब पूछ रही थी। एक बंदे ने सवाल पूछा और इनको ब्रेक लग गई। वो मसला भी लिखा हुआ, कोई इतना पेचीदा भी नहीं था, लेकिन ये सोच में पड़ गए। जैसे कुछ चीज दिमाग में फंस जाती है, निकलती नहीं। इनके वालिद इनके साथ बैठे हुए थे, उन्होंने कहा बेटा मैंने बड़ी कोशिश की थी उस जारिया का दूध निकालने की, अल्लाह की कसम ये उसका असर, वो जो थोड़ा बहुत अंदर रह गया था ना, ये जो हचकिचाट है ना, ये जो स्टक हो गए हो तुम, ये उस दूध का असर है। हम उस वक्त तो हलाल हराम मिक्स करके खा रहे होते हैं, लेकिन हमें नहीं पता होता कि फ्यूचर में जब ये निकलेगा तो उसका नतीजा क्या निकलेगा। खसरा दुनिया वाला आखिर। अब आ गया जनाब मजमूम इख्तिलाफ, वो इख्तिलाफ जिसकी मजम्मत की गई है, वो कैसे बनता है और उसकी क्या शक्लें होती हैं, किस जगह बनता है और फैलता कैसे है। होता है ना कैंसर किसी एक गिल्टी में होता है, ट्यूमर बनता है उसका और फिर पूरे बदन में फैल जाता है, प्रोस्टेट में होता है पूरे बदन में फैल जाता है, फिर यह कहां बनता है। फरमाया सूरह अल बकरा आयत नंबर 213 है, वमख्तलफ फीह इल्लल्लज़ीन ऊतू। कितनी बड़ी ट्रेजेडी है कि अल्लाह की किताब में नहीं इख्तिलाफ किया मगर उन्होंने ही जिनको दी गई थी। किसने? उलामा ने। इल्लल्लज़ीन ऊतू यानी घर को क्या कहते, आग लग गई घर के चिराग से, कहां से निकला ये? इसलिए मैं हमेशा कहता हूं इख्तिलाफ हमेशा उलमा के घरों में पैदा होता है, अवाम तो उसको फॉलो करते। वह मख्तलफ और नहीं इख्तलाफ किया फी है इसमें इल्ला मगर अल्लाह जीना उन्होंने जो ऊतू हो जिनको वो दी गई थी मिम बादे मा जा अथुमुल बैनात, उस इलम के साथ उस किताब के साथ एक और चीज ड्राइवर भी उनको दे दिया गया था कि आदमी यह कह के जी वो कंफ्यूज हो गए, कहा नहीं कंफ्यूज नहीं हुए, वो किताब भी उनको दी गई थी और किताब के साथ वो ड्राइवर भी दिया गया था जिसने उसको प्रोसेस करना था चलाना था। वो नबी की सुन्नत होती है ना, तिबियान तिबियान नबी करते हैं कि इस आयत का क्या मतलब है, नमाज कैसे पढ़नी है, ज़कात का नसाब क्या है। ले तुबय्यिना लिन्नास मा नुज़िला इलैहिम, ऐ नबी ये आपकी जिम्मेदारी है कि लोगों के सामने आप तिबियान करें जो उनकी तरफ नाजल हुआ, उसकी एक्सप्लेनेशन आप दें। जब उस्ताद पढ़ा रहा होता है तो बच्चा उसी से सवाल करता ना कि इसका क्या मतलब है। एक तो उन्हें इल्म दिया गया था मिम बादे मा जा आतुमुल बैनात, बैनात भी दे दी गई थी, इल्म भी दे दिया गया था, किताब भी दे दी गई थी, सुन्नत भी दे दी गई थी, फिर क्या हुआ? बगयम बैनहुम, ये आपस की पार्टी बाजी की वजह से, ला इल्मी की वजह से नहीं, जहालत की वजह से नहीं, वो एक्सक्यूज मौजूद है। लेकिन इनका मसला क्या था? बगयम बैनहुम, आपस की जिद मजिदा में
गलत मसला बयान करते हैं। सबको पता होता है मौलवियों को कि हक क्या है, लेकिन वो सारे को छोड़ देंगे, जो मुतशाबे होगा उसको लेकर आएंगे, अपने दलील देंगे। ये बगियन है। इन्नद दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक हमेशा दीन इस्लाम रहा है। ये बात नोट कर लें आप। और हर जमाने में हर नबी के मानने वाले मुसलमान ही कहलाते थे। फिर उसमें धड़ेबंदियां जब हो गई तो फिर उनके अलग अलग, फिर कुछ यहूदी हो गए मुसलमान नहीं। या अय्युहल्लज़ीना हादू, ऐ वो लोगों जिन्हें हमने तो बनाया था मुसलमान और वो बन के रह गए यहूदी। ऐ लोगों जो हादू यहूदी हो गए हो, देखें शरीयत में तदरीज रही है। पहले नमाज नहीं थी, फिर नमाज फर्ज हो गई। रोजा नहीं था, फिर रोजा फर्ज हो गया। जकात नहीं थी, फिर जकात फर्ज हो गई। हज नहीं था, फिर हज फर्ज हो गया। इसी तरह ये चीजें पहले नहीं थी, फिर हो गई। इसमें तदरीज है, अकीदे में कोई तदरीज नहीं है। पहले दो नमाजें फर्ज, फिर पांच नमाजें फर्ज, पहले सिर्फ तहज्जुद फर्ज, पहले सिर्फ दो रकतें नमाज की फर्ज थी, फिर चार बनी मगरिब की, एक और एक्स्ट्रा कर दी। ये तदरीज है, अकीदे में तदरीज कोई नहीं है कि पहले कहा जाए कि खुदा तीन थे, फिर कहा जाए कि अब लड़ाई हुई है, बाकी दो रह गए, अब क्वार्टर फाइनल शुरू हो गया है और अब आखिर फाइनल में एक खुदा रह गया है। इसमें तदरीज कोई नहीं। इसका ताल्लुक खबर के साथ है। खबर या सच्ची होती है या झूठी होती है। लिहाजा ला इलाहा इल्लल्लाह वही है जो आदम अलैहिस्सलाम ने कहा था। इसलिए जब आप हदीस में पढ़ते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान अरफात में जाते हैं, मुजदलफा में जाते हैं, मीना में जाते हैं और कहते हैं कि सबसे बेहतरीन कलमा जो मैंने और दीगर नबियों ने कहा है वो क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह। सबकी दावत एक ही रही, इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। तो दीन हर जमाने में इस्लाम ही रहा है। उसमें से फिर आगे फिरके निकलते रहे, जैसे हम बन गए। وَمَخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ, उन लोगों ने जिनको किताब दी गई उन्होंने नहीं इख्तिलाफ किया मगर इसके बाद के उनके पास इल्म आ गया था। देखिए अवाम ला इल्मी की वजह से उनको फॉलो करते हैं, उनके तकद्दस की वजह से, लेकिन वो ला इल्मी की वजह से नहीं कर रहे। वो क्यों कर रहे हैं ये आगे फिर बयान किया अल्लाह पाक। वमख्तलफल्लज़ीना ऊतुल किताबा इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्मु बगयन बैनहुम, आपस की अदावत, जिद मजिदा, पार्टी बाजी। ये बहुत बड़ा एक वायरस है जो नहीं लगता मगर मौलवियों को। मैंने आपको कहा ना कि ये जो हॉस्पिटल डिजीज है HD, हार्ड डिस्क नहीं, ये सिर्फ डॉक्टरों और पैरा मेडिकल स्टाफ जो है इनका, नर्सेज वगैरह जो, उनको लगती है। इसलिए कि इन के यहां वो जो एनवायरमेंट के अंदर जो वायरस होता है वो खाना खराब मुख्तलिफ किस्म की दवाइयां खा के तो पोलू पहलवान बना हुआ होता है, उस पर कोई दवाई असर ही नहीं करती। इन लोगों को वो लगती है। यही मामला सेम मौलवियों का, इख्तलाफ का मर्ज हमेशा मौलवी को लगता है, फिर आगे फैलता है। और इनकी मुसीबत यह है, इनका वायरस इतना कवि होता है क्योंकि कुरान और हदीस के माहौल में पैदा होता है, वो मदरसों में पैदा होता है वो। लिहाजा आप पकड़ के हदीस उनको समझाने की कोशिश करें या आयत पढ़ के आप उसको समझाने की कोशिश करें, वो आपकी गलतियां निकालेंगे, आपकी तजवीद सही नहीं है। इसीलिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इनके पीछे फिरते थे कि तुम सीधे हो जाओ तो बाकी उम्मत सारी सीधी हो जाएगी, मसला ही कोई नहीं, मसला तुम्हारा है। जब बाढ़ ही खेत को खाने लग जाए उस खेत को बचाएगा कौन? जब नमक ही अपनी नमकीनी खो दे
तो उसको कौन नमकीन करेगा। मसला तो यह है, एक चीज बात जायका है, आप नमक डालते हैं जायका बन जाता है, कहा जब नमक ही बेनिमक हो जाए उसमें जायका कौन पैदा करेगा। बगयम बेना, देखें यह बड़ी बात है कि एक बंदे को अल्लाह रसूल की कोई बात पहुंचे और वह आमन्ना व सदकना कह दे। वो जो आइम्मा अपना फतवा वापस लेते थे वो उनकी डिसक्वालिफिकेशन और डिसएडवांटेज नहीं है, वो उनका एडवांटेज है। वो अल्लाह रसूल का इत्तबा करते थे, जब उन्हें बात पहुंची कि बात इस तरह नहीं, ये बात मनसूख हो गई है, उसके बाद ये बात है, उन्होंने अपना फतवा दीवार पे मार के दूसरे को ले लिया उन्होंने। ये तो बेनफसी को जाहिर करता है कि उनकी अपनी ईगो कोई नहीं थी और वो किताब सुन्नत के सामने खड़ी नहीं हुई। बगयम बैनहु, ये मौलवी साहब की जिद बड़ी बुरी, बड़ी बुरी। ये थी आले इमरान जी। इन हाजिही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदतन व अना रब्बुकुम फत्तकून, सूरह अल मोमिनून। देखो ये उम्मत, देखे नबी एक उम्मत छोड़कर गए थे, कहा ये तुम्हारी एक उम्मत। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि तुम्हारे नबी के जरिए दी गई ना, इन्ना हाज ही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, मैं तुम्हें एक उम्मत दे के जा रहा हूं। वह अना रब्बुकुम, इस उम्मत का रब एक है, कोई गुंजाइश नहीं बनती अपने अपने मंदिर बनाने में कि फलां हमारी मस्जिद में ना आए, फलां हमारी मस्जिद में ना आए, बाहर बोर्ड लिखा हुआ हो फलां का दाखला मना है, फलां का दाखला मना है। उस मस्जिद में नमाज नहीं होती इसलिए कि वो मस्जिद मस्जिद नहीं है, वो तो किसी की प्राइवेट जगह हो गई। और भाई साहब हमारे यहां हिंदू आके सुनते रहे और अल्लाह पाक ने उनको मुसलमान कर दिया है, यह कहना कि फलां किस्म का मुसलमान आए और फलां किस्म का ना आए, वो मस्जिद है ही नहीं, वो मौलवी का प्राइवेट इदारा है, हर बंदा आएगा। ये अल्लाह का घर है, तुम्हारा नहीं। मस्जिद बन नहीं सकती जब तक वक्फ ना हो, किसी की जाती जगह पे नहीं बन सकती। मजे की बात है कि पाकिस्तान में ये कानून मौजूद है, जब तक वक्फ ना किया जाए मस्जिद की इजाजत नहीं दी जाती, रजिस्टर्ड नहीं होती मस्जिद, और कम अज कम तीन आदमियों के नाम की जाए और वो तीन आदमी जाके वक्फ करते हैं फिर, ताकि एक बंदे की औलाद उठ के खड़ी ना हो जाए कि नहीं जी हमारे बाप दादा की। इन नहाज ही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदतन व अना रब्बुकुम फत्तकून, तकवा इख्तियार करो, अल्लाह से डरो, इसके टुकड़े टुकड़े मत करो। इन्होंने क्या किया, फरमाया फतकत्तउ अमरहुम बैनहुम जुबरा। जुबर कहते हैं शीट को, वो लकड़ी की हो, वो पेपर की हो, वो लोहे की हो, जो शीटें होती चादरें लोहे की उसको जुबर कहते हैं, उसकी जमा क्या है, जुबूर। इन्होंने फतकत्तउ अमरहुम, इन्होंने काट लिया, एक ने एक आयत ले ली, वो झूम झूम के पढ़ता और बंदों को रुला रहा जनाब वाली अपने फिरके की फेवर में, दूसरे ने दूसरे से पारे का दूसरा पेज उठाया हुआ है, वो खुद पढ़ पढ़ के जनाब उसने भी अपने बंदे उधर फंसाए हुए हैं। फतकत्तउ अमरहुम बैनहुम जुबुरन, जिसे अल्लाह पाक ने फरमाया मैंने तुम्हें दी थी किताब, तजअलूनहु क़रातीस, किरतास किसको कहते हैं, वर्क को कहते हैं, तुमने उसके वरके वरके करके रख दिए जालमो, जितने मौलवी उतने वरके, तजालू ना हो करातीस, तुमने उसमें वरके फाड़ लिए अपने अपने फेवर के। जैसे कोई बंदा जाता ना कहीं मेडिकल स्टोर में, तो जब तक बारी आती तो वहां रखे हुए होते हैं उन्होंने वो मैगजीन पढ़ने के लिए, टाइम गुजारने के लिए, देखा भाई ये तो शुगर के बारे में इसमें कोई आर्टिकल आया हुआ, तो नजर बचा के खींचा जेब में रख लिए, ये अपने अपने फेवर के पेज निकाल के, तजालू ना कराती सा तुबदू ना वह तो खून कसीरा,
कुछ पेज तुम सामने करते हो और तुम्हारे जमीर को पता है कि हक बात क्या है, उसको तुम पीछे छुपा लेते हो। फतकत्ताउ अमरहुम बैनम जोबरा कुल्लु हिज्बिम बिमा लदैहिम फरिहून, हर पार्टी जो भी वर्का उसके पास है उसी पर खुशियां मना रही है। इन्नल्लज़ीन फर्रकू दीनहुम वकानू शियान, शिया किसको कहते हैं, शिया कहते हैं ग्रो को। व इन मिन शियातिही ला इब्राहिम, नूह अलैहिस्सलाम के शिया थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, यानी नूह अलैहिस्सलाम ही के ग्रो में से थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम दावत देने में, तौहीद में, पैगंबरों में से। यकीनन वो लोग जिन्होंने फाड़ दिया अपना दीन, फर्रका यो फर्रको, वकानू शियान, और हो गए ग्रोह ग्रोह, पार्टियां बन गई। लस्त मिनहुम फी शय, ए नबी तू उनमें से किसी मामले में भी उन जैसा नहीं है, वो तेरे जैसे नहीं है, तू उन जैसा। लस्त मिनहुम फी शय, उनकी कोई चीज भी तो तेरे साथ नहीं मिलती। इन्नमा अमरहुम इलल्लाह, इनका मामला अल्लाह के सुपुर्द मैं ठीक करूंगा। सुम्मा युनब्बी उहुम बिमा कानू यफ़अलून, वो बताएगा इनको जो कुछ ये करते रहे, लेकिन इनका इलाज सिर्फ अल्लाह के पास है। ये सूरह अलनआम, आगे फरमाया इन्ना हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, फिर वही बात आ गई सूरह अल-अंबिया, यकीनन ये एक उम्मत है। इसलिए मैं कहता हूं कि वो जमात, देखें जब आप प्रॉपर्टीज पे जाके किसी डिस्क को खोलते हैं तो उसमें वो पहिया बना हुआ होता है जिसमें लिखा होता है कि जी एक रंग होता है ब्लू के, जी ये इतनी भरी हुई है और ये वाला जो है पर्पल ये खाली है। ये नबी की उम्मत पूरे एक पहिए जितनी मुकम्मल थी, उसमें फिर पार्टियां बन गई हैं, नीली पीली काली सफेद नाबाली, उस पहिए में नबी का कुछ भी नहीं बचा। वो इन्होंने बांट लिए जिस तरह केक नहीं काटते। चिन्योट वालों ने 63 मन केक बनाया, फैसलाबाद वालों ने 3 मंजिला बना दिया। अल्लाह खैर करे आगे देखे क्या होता। कहते पाकिस्तान में महंगाई है, लोग खुदकुशी कर रहे हैं। मौलवी साहब ने देखा लोगों को किधर लगाया हुआ। इसलिए मैं कहता हूं कि इनकी शाकिला ऐसी है, भूख बचपन में ऐसी लगी है इनको, उसने ऐसा रगड़ा दिया इनको कि रोटी इनका दीन और ईमान बन गई है। हर रस्म जाके रोटी पे टूटती है। हर जुमरात को अब्बा जो है वो बख्शा जाता है, अगली जुमरात को फिर पकड़ा जाता है मौलवी साहब, फिर नए सिरे से उसको बख्शवाते हैं। और भाई पिछली जुमरात पर कोई गारंटी नहीं थी कि बख्शा गया है, आखिर कुछ तय तो होगा ना कि अल्लाह पाक कितनी जुमरातों के बाद बख्श देता है। ये सारी जिंदगी मौलवी साहब इसी तरह चलता रहेगा, पेंशन लगी हुई आपकी। दुआ तो यह कहती है उसके आदाब में ऐसे है कि यकीन के साथ मांगो और जब मांग लो तो यकीन रखो कि अल्लाह ने सुन ली और मान ली। इज़न तलका लिसानुका फअलम अन्नहु युरीदु अन युअतीक, अगर तेरी जुबान खुले फायर हो तो समझ लो कि वो तुम्हें देना चाहता है, इसलिए तौफीक दी है मांगने की। वा अना रब्बुकुम फअबुदून, मैं तुम्हारा रब हूं, मेरी ही बंदगी करनी है। वा तकत्तऊ अमरहुम बैनहुम, और इन्होंने काट लिया मामला जिस तरह केक काटते हैं, इस तरह आपस में बांट लिया इन्होंने। अगली बात देखें, बड़ी गौर तलब है। कुल्लुन इलैना राजिऊन, इन सारे मौलवियों ने हमारे पास ही आना है। इसका मतलब यह कि इनका लाज सिर्फ अल्लाह के पास है। वहां भी फरमाया है इन्नमा अमरहुम इलल्लाह, नबी अब तेरे अस्पताल में इनकी शफा कोई नहीं है, अब मैं ही इनका बंदोबस्त करूंगा। यहां भी फरमाया कुल्लुन इलैना राजिऊन, कोई बात नहीं, मैंने सदा थोड़े भेजे, मेरे पास आएंगे ये। मौलवी साहब के इख्तलाफ का इलाज बगियन की वजह से, यहूद के बारे में फरमाया अल्लाह पाक ने कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं जिस तरह अपनी औलाद को पहचानते हैं।
قرآن حکیم میں دو جگہ اللہ پاک نے فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح پہچانتے ہیں کہ یہ رب کے رسول ہیں جس طرح اپنی اولاد کو پہچانتے ہیں کہ یہ ان کا بچہ ہے, کسی سے نہیں پوچھتے کہ تم بتاؤ یہ میرا بچہ ہے. لیکن وہ عداوت جو تھی وہ بغیم بینہم, کہ ہماری فیملی میں آنا چاہیے تھا, بنی اسرائیل میں آنا چاہیے تھا, یہ بنی اسماعیل میں کہاں سے آ گئے, یہ عداوت ہی. اب جو صورتحال ہمارے یہاں ہے اس کے بارے میں فرمایا قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم, اے نبی ان سے کہہ دو کہ اللہ پاک اس پر قادر ہے, وہ اللہ اس پر قادر ہے کہ وہ تم پر عذاب بھیج دے تمہارے اوپر سے, بارش رک جائے یا بارش اتنی زیادہ ہو جائے مارے جاؤ, تو کوئی اور وبا آ جائے, بجلی پڑ جائے, کچھ ہو جائے, وہ اس پر بھی قادر ہے. یہ مت سمجھو کہ تم امن و سکون میں ہو. او من تحت ارجلکم, یا تمہارے پاؤں کے نیچے سے بھی عذاب آ سکتا ہے. تم جہاز پہ نہ سوار ہو کہ چلو جی ہو سکتا ہے اوپر سے جہاز گر پڑے تو اب میں ٹرین پہ جاؤں گا. تمہارے پاؤں کے نیچے سے بھی عذاب آ سکتا ہے, زمین فصل دینا چھوڑ دے. سیلاب آپ دیکھ رہے تھے, یہ پانی سارا آسمان سے آیا تھا, زمین نے بھی اپنا حصہ ڈالا تھا, زمین نے قبول کرنا انکار کر دیا تھا, اس کو حکم نہیں تھا. دو دو مہینے ہمارے یہاں جھڑی لگی رہتی تھی, کبھی یہ حال ہوا تھا کہ گھنٹوں میں پورا ملک پانی میں ڈوب گیا تھا, زمین فصل دینا چھوڑ دے, فصلوں کو کوئی بیماری لگ جائے. او من تحت ارجلکم او یلبسکم شیعاً, یا تمہیں گروہوں میں بانٹ دے اللہ پاک, ویضیق بعضکم بأس بعض, اور تمہیں ایک دوسرے کی مار کا مزہ چکھائے. یہ تینوں صورتیں آپ کو اپنے یہاں نظر آ رہی ہیں کہ نہیں آ رہی؟ گولی مارنے والا بھی پگڑی باندھے ہوئے ہے, جس کو مار رہا ہے اس نے بھی پگڑی باندھی ہوئی ہے, گولی مارنے والے کے ماتھے پر بھی سجدوں کا نشان ہے اور جس کو مار رہا ہے اس کو بھی سجدوں کا نشان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے دعائیں کی میدان عرفات میں, کچھ وہاں قبول ہوئی, پھر جا کے حضور نے مشعر حرام مزدلفہ میں, ہم تو تھکے ہوئے آتے ہیں نا سارا دن قیام کر کے تو سونے کی کوشش کرتے ہیں, ساری رات کھڑے رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور کچھ سجدے میں گزاری اور کوشش کی کہ وہ جو دعائیں ریجیکٹ ہو گئی ہیں اس میں سے کچھ قبول کروائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں تک پیشکش کی گئی کہ اے نبی اگر تسلی نہیں ہو رہی تو ہم آپ کی امت کا حساب آپ کے ذمہ کر دیں. فرمایا اللہ نہیں, کہا اے نبی اپنی امت کے تین حصے جنت میں لے جانا منظور ہے یا شفاعت, بتاؤ سودا کرو, لم سم 75% بھیج دوں گا جنت میں. لیکن باقی کے بارے میں بولو گے نہیں پھر قیامت کے دن. کہا نہیں اللہ پاک مجھے شفاعت کا حق دیا جائے. دیکھیں آخری بندے تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیڑ نہیں چھوڑیں گے جہنم کا, چکر لگاتے رہیں گے کہ آخری آدمی کو نکال کے لے جائیں گے. وہاں جب ساری کہا میری امت, ساری امت جس طرح پچھلی امتیں زلزلے میں ختم ہو جاتی تھیں, ہوا آتی تھی سائیکلون میں ختم ہو جاتی تھی, سونامی میں ختم ہو جاتی تھی, کہا میری امت کے ساتھ یہ بھی نہ, ایک ایک نبی کی امت کا ذکر کر کے حضور ایکسیپشن لیتے گئے, میری امت کے ساتھ اللہ پاک یہ بھی حال نہ کرنا, میری امت کے ساتھ قوم لوط والا حال بھی نہ کرنا, میری امت کے ساتھ قوم نوح والا حال بھی نہ کرنا. کچھ ڈوب رہے تھے, کچھ یہاں سے بچانے والے بھیج بھی تو رہے تھے نا, اس طرح یہ امت مٹے نا. اللہ پاک کہتے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. پھر کہا یہ آپس میں لڑیں بھی نہ. کہا نبی کوئی عذاب کی کوئی صورت چھوڑو بھی تو صحیح. اب پچھلے رسولوں کی امتوں کا ہر عیب ہمارے اندر موجود ہے اور ان سے زیادہ موجود ہے. ہمارے نبی میں
पिछले नबियों की हर खूबी मौजूद है। हुस्ने यूसुफ दमे ईसा यदे बैजादारी आंचे खूबा हमादारन तू तनहादारी। नबी में पिछले रसूलों की हर खूबी मौजूद है और उम्मत में पिछली उम्मतों का हर गुनाह मौजूद है, फिर भी नहीं मिटती। ये उन सजदों का असर है, ये उन दुआओं का असर है। वो जो कहते हैं कि ये आप ही का करम है आका कि बात अब तक बनी हुई है। लोग कहते हैं शिर्क हो जाता है, नहीं भाई साहब शिर्क नहीं होता। ये उन सूजे हुए कदमों का सदका है कि आज बैठे हुए सारे गुनाह सीने से लगाकर कम तुम तोलते हो। कौम शोएब बर्बाद की गई, मिलावट तुम करते हो, कौम शोएब तबाह की गई। फेले कौम लूत तुम्हारे अंदर वैरायटी के साथ मौजूद है, हर बदकारी मौजूद है और फिर बने बैठे हो तुम, मस्जिदों में भी आग घुसते हो और वो तुम्हें जाने देता है, हरम का तवाफ कर रहे होते हो, जेब काट रहे होते हो तुम, फिर भी बच जाते हो, फालज नहीं होता तुम्हें। ये किसी का लिया हुआ इस्तिस्ना है कि बात अब तक बनी हुई है। तो हमें नजर ये आता कि जो हमारी पार्टी बाजी है ये अजाब की एक सूरत है, ये अजाब की एक सूरत है कि मजहबी बुनियादों पर एक मजहबी ग्रोह दूसरे ग्रोह को मारे और इसका इलाज सवाए रुजू इल्लाह और किताब अल्लाह और सुन्ना, अल्लाह की किताब और उसके रसूल की सुन्नत की तरफ रुजू करने के और कोई नहीं। इसलिए कि इख्तलाफ का इलाज भी बताया गया, वमा इख्तलाफ तुम फी मिन शई इन, किसी भी मामले में अगर तुम्हें इख्तलाफ हो जाए फहुक्मुहु इल्लाह तो उसका फैसला अल्लाह से करवाना है तुम। अब हम कहते हैं यहूद की तरह, यहूद जब भेजते थे मसला पूछने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बंदे को तो पहले कहते थे इन ऊती तुम हाजा फखुजू व इल्लम तु तो हो फहजरू, अगर तो उन्होंने दिया ना ये फतवा तो फिर तुम ले लेना, व इल्लम तु तो अगर उन्होंने ये फतवा ना दिया तो फिर वापस आ जाना। हम भी ये कहते हैं कि अगर तो ये किताब फतवा दे मेरी फेवर में तो जी बिस्मिल्लाह, अल्लाह की किताब है ये, और अगर मेरी नाक कट जाए मेरी बात ये कहे कि नहीं तू झूठ बोल रहा है तू गलत कह रहा है फिर तो मैं नहीं लूंगा। ये है आना रब्बो को मुलाला, ये है शिर्क। दूसरी जगह फरमाया फइन तनाज़अतुम फी शैइन, किसी भी मामले में खतने से लेकर दफन होने तक किसी भी मामले में तुम इख्तलाफ हो जाए फरुद्दू हो इल्लाह वर रसूल इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम एतबार है अल्लाह रसूल पर तो फिर उन्हीं से इस तनाजे का हल करवाना है। ये कैसे मोमिन हो कि तुम्हें एतबार ही नहीं अल्लाह पर, तवक्कुल ही नहीं अल्लाह पर, भरोसा ही नहीं अल्लाह पर। वअलल्लाहि फतवक्कलू इन कुंतुम मुमिनीन, जब डर रही थी मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बैतुल मकदस की तरफ जाने के तो उन्होंने कहा ओए तुम कैसे मोमिन हो, अगर तुम मोमिन हो तो अल्लाह पे तवक्कल क्यों नहीं करते। यह सूरह अल अनाम की आयत नंबर 65 थी जी। तो तय यह हुआ कि जो इख्तिलाफ एतलाफ को खत्म कर दे, जो इख्तिलाफ मुसलमानों की वो जो कलमे की मोहब्बत है जिसकी बुनियाद पर क्यामत के दिन फैसला होना कि हम मोमिन है या नहीं, जो उसको डैमेज कर दे वो इख्तिलाफ मजमूम है। बाकी ये कि वुसत नजर है, अल्लाह पाक ने हर बंदे के अंदर सलाहियत रखी। आप देखें हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान दोनों पैगंबर हैं। दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक केस आता है, एक बंदे के खेत को बकरियां चर गईं किसी की, तो वो आया और उसने आके कहा जी मैंने खेती लगाई हुई थी और इस बंदे की बकरियां सारी खा गई हैं, फैसला कीजिए। उन्होंने कहा कि तुम इसकी बकरियां ले लो, अल्लाह खैर सलाह, फसल का अंदाजा करके कि कितनी कीमत थी तुम बकरियां ले लो। वो गरीब की सारी बकरियां उसने जब्त कर ली,
जब बाहर निकले तो वो जो मुंह लटका के निकल रहा था, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि क्या फैसला हुआ है। उन्होंने कहा कि ये फैसला हुआ। उनका जा अंदर जाके कह कि ये फैसला किसी और तरह भी हो सकता है, दोबारा नजरेसानी करें, ये जो रिवीजन पिटीशन है ना ये राइट है आपका, फैसला करने वाला भी इंसान है। उन्हें जाके कहा, उन्होंने कहा किसने भेजा तुम्हें वापस? उन्होंने कहा जी बाहर नौजवान खड़गब ले आओ गए सुलेमान अलैहिस्सलाम। अल्लाह पाक फरमाते हैं फफा हम ना हा सुलेमान, हमने उसकी जजमेंट सुलेमान को समझाई, दाऊद को नहीं समझाई। इसलिए कि जो बैकग्राउंड दाऊद अलैहिस्सलाम का था वो सुलेमान अलैहिस्सलाम का नहीं था। सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाही में पैदा हुए थे, वो जजमेंटें रोज देख देखे, जेनेटिकल वो जज थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो थे ये लोहार का काम करते थे। वह अल्लमनाहु सनअता लबूसिल्लकुम, हमने तुम्हारे लिए जिरे बनाना उनको सिखाया था, वो लोहार का काम करते थे। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमने प्रोफेशन को क्रीड बना दिया, कौम बना दिया। नाई कोई कौम नहीं, मोची कोई कौम नहीं, लोहार कोई कौम नहीं, तरखान कोई कौम नहीं, ये तो कौम है भाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जूते नहीं कांटे, ये तो काम है, ये कौमें नहीं है। तो उनका बैकग्राउंड था और फफा हमना हा सुलेमान, हमने सुलेमान को समझाया। उन्होंने कहा तुम फैसला करो। आपने फरमाया मैं फैसला ये करता हूं कि ये बंदा खेती बोए, अपना बीज डाले और खेती बोए, जब उतनी तैयार हो जाए जितनी बकरियों ने खाई थी तो ये अपनी बकरियां वापस ले ले, ये अपनी खेती वापस ले ले, दोनों का भला हो गया, नुकसान किसी का नहीं। तो ये है वाखरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।